थोड़ी सी गर्म हुई है। को 15 किलोमीटर चलने के बाद तो गाड़ी ने मिस फायर शुरू कर, लेवल सेम है, बिल्कुल ओके है। ये हम गाड़ी फिट कर लेते हैं। पंप भी हो गया, इंजेक्टर भी हो गए, ऑल ओके होगा माशाल्लाह। क्या पोजीशन है, जब कैटाटिक होता है तब भी ऐसे मसले आते हैं। तो आप देख रहे हैं, ज़रा सही नज़र नहीं आ रहा। कैटलेटिक कैटलेटिक किलोमीटर इसका बिल्कुल बंद। चाबी किधर है इसकी? सर ये पड़ी। देखिए अभी कोई चेक इंजन नहीं है, लेकिन आपको झटका फील होगा। आप जब इसे आगे करेंगे ना, जब गियर लगा के आगे करेंगे, फिर आपको फील आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ये है टोयोटा वेट्स 2015 मॉडल। इस गाड़ी का इशू ये है, ये इंजन सैन ऑन कर देती है और गाड़ी झटके मारती है और गाड़ी पिक लेती ही नहीं है। आप देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो अभी आपको सुनवाते हैं गाड़ी वालों की ज़बानी कि गाड़ी किस तरह का मसला कर रही है। तो देखें वीडियो। चाबी किधर है इसकी? सर ये पड़ी। देखिए अभी कोई चेक इंजन नहीं है, लेकिन आपको झटका फील होगा। आप जब इसे आगे करेंगे ना, जब गियर लगा के आगे करेंगे, फिर आपको फील आएगा। मगर इस टाइम गाड़ी स्टेबल है और गाड़ी जो है वो झटका भी नहीं ले रही है और गाड़ी का इंजन साइन भी नहीं आ रहा है। तो हम कर लेते हैं इसको पहले कंप्यूटर स्कैनिंग और चेक कर लेते हैं कोई कोड तो नहीं आ रहा। जब भी गाड़ी ऐसा मसला कर रही हो पहले आप लाजमी स्कैन कर लें या गाड़ी वालों से पूछ लें कि आपने इसको स्कैन करवाया था तो कोड क्या आए थे। हमने स्कैन किया है तो कोई कोड नहीं है, सब ओके है, सब नॉर्मल है। तो अब हम पूछते हैं गाड़ी वालों से उन्होंने स्कैन गाड़ी कराई है कि नहीं कराई है। अगर उन्होंने स्कैन कराई है तो उन्होंने जो स्कैन कराई है उस पर जो कोड आया उस कोड पे हम काम कर लेंगे। गाड़ी वाले कह रहे हैं कि मैंने स्कैन किया है और मेरे पास कोड है, तो वो दिखाते हैं तो आपसे शेयर करते हैं, फिर उस कोड के ऊपर काम कर लेंगे। गाड़ी बहुत झटका मार रही है, जैसे कि गाड़ी के अंदर पावर है ही नहीं। अभी गाड़ी की ये वो दिखा रहे हैं हमें ज़रा कि क्या कोड आए थे। ये कोड दे रहा है P0302 का और थर्डल पैडल का पोजीशन सेंसर का। तो चेक कर लेते हैं इसका ग्रिप 2 नंबर और ये जो कोड है ये सिलेंडर मिसफायर का कोड है, सिलेंडर 2 का, और एक आ रहा है थर्ड बॉडी का कोड, थर्ड पैडल का। तो ये भी चेक कर लेंगे और पहले चेक कर लेते हैं हम इसकी इंजन कॉइल खोल के उसकी क्या सूरत हाल है। ये वाली कॉइल क्योंकि सिलेंडर 2 मिसफायरिंग दे रही है तो हमने इसको ही चेक करना है। अभी काम कर रही है। तो पहले तो कल भी उसने मुझे कहा पहले आपकी काम कर रही हैं, लेकिन ये चैनल इस टाइम जो इंजन कॉइल है वो काम कर रही है बिल्कुल A1, मगर जो कोड दे रही है वो सिलेंडर 2 का दे रही है। लिहाजा स्पार्क प्लग खोलते हैं, उनको बाहर निकालते हैं और इंजन की जो पोजीशन है वो चेक करते हैं। स्पार्क प्लग इसके अपने ओरिजिनल लगे हुए हैं, डेंसो के स्पार्क प्लग ठीक लगे हुए हैं और लगे हुए भी नए हैं, गाड़ी वालों ने चेंज करवाए हुए हैं। कह रहे थे मैंने स्पार्क प्लग चेंज कराए हैं, मगर मेरा मसला हल नहीं हुआ। इस फॉल्ट को इंशाल्लाह आज क्लियर करेंगे। तो स्पार्क प्लग के हिसाब से फ्यूल फिल्टर बड़ा गंदा है इसका और कैटेकिवेटर भी चौक होगा। तो साफ़ किए स्पार्क प्लग लगाए मशीन के बाद स्पार्क प्लग बिल्कुल A1 काम कर रहे हैं। अब हम खोल लेते हैं ऑक्सीजन सेंसर और कैटेलिटिक कन्वर्टर चेक कर लेते हैं कि कैट की क्या पोजीशन है। जब कैटेलिटिक बंद होता है तब भी ऐसे मसले आते हैं। तो आप देख रहे हैं, ज़रा सही नज़र नहीं आ रहा। कैटेलिटिक कैटेलिटिक कन्वर्टर इसका बिल्कुल बंद है, चौक है, देख रहे हैं आप, अच्छा खासा बंद हुआ है। इसका मतलब है कैटेलिटिक भी चौक है तो फ्यूल फिल्टर भी इसका गंदा होगा। तो ये चेक कर लेते हैं और इसका इनटेक EGR सब चेक कर लेते हैं। गाड़ी वाले कहते हैं कि मुझे एक दफ़ा गाड़ी ज़ीरो कर दें, सब कुछ चेक कर लें। और मैं बताऊंगा आपको इस गाड़ी में मेन फॉल्ट क्या था, मिस फायरिंग का। ये आप देख रहे हैं इनटेक बिल्कुल चौक है, इनटेक तो बहुत बंद है ना।
अब आप ये देखिए इसका फ्यूल फिल्टर का जो फिल्टर है उसमें से कितना कार्बन निकला है, पूरी ट्रे भरी हुई है। और ये इसके फ्यूल इंजेक्टर हैं, ये भी गंदे हैं, इनको भी साफ़ करेंगे। और असल सारा मसला आता है फ्यूल फिल्टर की वजह से। ये गंदा होता है तो सब चीज़ें को गंदा कर देता है, जैसे कि टाटा कार्बोरेटर। अब आप ये देखिए इसकी EGR लैन की क्या पोजीशन है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। हमें इस गाड़ी का काम किए हुए कोई 1.5 महीना हो गया है, उसके बाद दोबारा माशाल्लाह कोई फॉल्ट नहीं आया, गाड़ी बेहतरीन चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। आज दिल किया है इसका नंबर आया है वीडियो बनाने का, तो एडिट कर रहा हूँ वीडियो इसकी। और इनटेक तो बहुत गंदा है ना जी। ये सेंसर खोलते हैं, उसे चेक करते हैं और आपको दिखाते हैं EGR लाइन की पोजीशन क्या जो देखें ना, बिल्कुल ब्लॉक हुआ है। जब फ्यूल फिल्टर गंदा होता है तो कैट को गंदा करता है, कैट गंदा होता है तो इंजन ज़ोर लगाता है, इंजन ज़ोर लगाने की वजह से इंजन एग्जॉस्ट बैक होता है और इनटेक को अच्छा खासा और EGR को अच्छा खासा ब्लॉक करता है। आपको 80,000 किलोमीटर के बाद फुल ट्यूनिंग लाजमी करानी चाहिए। आप देखें ना इस गाड़ी के ऊपर खर्चा होगा, अभी जो मैं दिखाऊंगा आपको कि क्या खर्चा होगा। ये देखिए आप इसका EGR देखें आप किस तरह बंद है, ब्लॉक हुआ हुआ है। ये गाड़ियाँ फ्यूल एफिशिएंट होती हैं, इसीलिए इनमें ये चीज़ें दी होती हैं और इनको इतने मतलब किलोमीटर के बाद क्लीन करना लाजमी है। और जब भी आप EGR लाइन को क्लीन करें तो कार्बन क्लीनर से क्लीन करें, अदरवाइज़ ये अंदर से लाइनें साफ़ नहीं होती कार्बन क्लीनर के बगैर। ये आप देख रहे हैं कितना कार्बन निकल रहा है इससे, अच्छा खासा बंद है। और फ्यूल फिल्टर जो है इसका बिल्कुल साफ़ हो गया है, ये हम लगा लेते हैं, फिट कर लेते हैं, उसको टेस्ट कर लेंगे फ्यूल पंप को कि फ्यूल पंप मोटर ठीक है कि नहीं ठीक। जब भी फ्यूल फिल्टर साफ़ करें तो उसकी मोटर को लाजमी टेस्ट करें। इसकी फिटिंग कर लेते हैं फ़िल्टर की। ये माशाल्लाह फिट हो गया। अब गाड़ी में लगा के इसका जो फ्यूल प्रेशर है वो चेक कर लेंगे और आप टेस्ट कर लेते हैं। फ्यूल इंजेक्टर हमने इनको अल्ट्रासाउंड निकाल लिया था और मशीन के ऊपर लगाए हुए हैं इनको टेस्ट करने के लिए। जब मिस फायरिंग का कोड आए तो आपने 3 चीज़ें लाजमी चेक करनी है, स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल और फ्यूल इंजेक्टर। फ्यूल इंजेक्टर माशाल्लाह ओके हैं, स्पार्क प्लग ओके हैं, पीछे रह जाती है इग्निशन कॉइल, उनके बारे में आपको बताएंगे। बिल्कुल इनका तीनों के तीनों लेवल सेम है, बिल्कुल ओके हैं। ये हम गाड़ी फिट कर लेते हैं, पंप भी हो गया, इंजेक्टर भी हो गए, ऑल ओके होगा माशाल्लाह। अब आपको दिखाते हैं कि टाटा कंप्यूटर इसका एक दफ़ा साफ़ किया अभी भी गंदा है, दोबारा साफ़ किया तब माशाल्लाह देखें अब जाकर साफ़ हुआ है। तो क्या टाटा कंप्यूटर माशाल्लाह बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब हम ऑक्सीजन सेंसर लगा लेते हैं, ऑक्सीजन सेंसर हमने लगा दिया है, फिटिंग कर दी है, इग्निशन कॉइल हम लोगों ने तीनों तीनों लगा दी हैं। इसका एयर सेंसर, एयर इनटेक, EGR, थ्रॉटल बॉडी, स्पार्क प्लग, टाटा कंप्यूटर, फ्यूल पंप, फ्यूल इंजेक्टर सब माशाल्लाह के। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट। अब आप जब गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग गाड़ी लंबी लगेगी, क्योंकि गाड़ी का फ्यूल पंप खोला था, फ्यूल इंजेक्टर खोले थे, तो फ्यूल प्रेशर आने में टाइम लगता है, फ्यूल आने में, इसलिए गाड़ी थोड़ा सा लंबा लेती है। माशाल्लाह इस टाइम गाड़ी स्टार्ट है और अब इस टाइम गाड़ी जो है वो बिल्कुल स्टेबल है, बिल्कुल ओके है। तो जैसे हमने कंप्यूटर स्कैनिंग की है तो कोड दिया P104 का, मगर अभी तक हमें मिस फायरिंग का फॉल्ट नहीं मिला है। हमें तो कैटाटिक बंद मिला है, EGR बंद मिला है, फ्यूल पंप बंद मिला है, वो हमने काम किया सारा इसके ऊपर, मगर अभी तक फॉल्ट नहीं मिला कि फॉल्ट क्या है मिस फायरिंग का। फिर हम लोगों ने गाड़ी को ड्राइव किया है, ड्राइव करने के बाद जब गाड़ी थोड़ी सी गर्म हुई है, को 15 किलोमीटर चलने के बाद, तो गाड़ी ने मिस फायरिंग शुरू कर दी है। कोई एरर गाड़ी ने नहीं दिया। जब मैंने नीचे उतर चेक किया, देखा है तो इग्निशन कॉइल काम नहीं, क्योंकि इसकी जो इग्निशन कॉइल है ये लगी हुई है चाइना की। ये जो है कुछ अरसे बाद गर्म होने के बाद जो है ये काम छोड़ देती हैं। जब भी आप चाइना की इग्निशन कॉइल लगाएंगे तो ये मसले आपको आएंगे। ये होती तो सस्ती बहुत हैं, मगर वक्ती तौर पे तो आपका मसाल करती हैं, बाद में आपको तंग करती हैं। फिर ऐसे ही फॉल्ट ट्रेस करने पड़ते हैं, कभी क्या चेक करना पड़ता है, कभी क्या चेक करना पड़ता है। अभी हमने इग्निशन कॉइल चेंज कर दी है, इसकी तीनों कॉइल हमने चेंज कर दी हैं। सेम इंजन से काबली खुलवा के सेम सीरियल नंबर तो हमने लगाई हैं। उसके बाद हमने गाड़ी को ड्राइव किया है, आप उस चेक कराते हैं। ड्राइव करने के बाद आप गाड़ी की क्या पोजीशन है।
गाड़ी हम इस समय ड्राइव कर रहे हैं और हम पहुंच गए हैं स्कीम 3 के पास अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी ड्राइव में भी बेहतरीन है और माशाल्लाह कोई झटका नहीं है, बिल्कुल स्मूथ ड्राइव हो रही है और इस टाइम 15 पॉइंट कुछ की एवरेज दे रही है माशाल्लाह और साथ-साथ एवरेज इसकी इंक्रीज़ हो रही है और गाड़ी बहुत स्मूथ हो गई है। इसका मेन फ़ॉल्ट था इग्निशन कॉइल का, जो गर्म होने के बाद मिसफायरिंग कर रही थी और इंजन सैन ऑन कर रही थी और गाड़ी की पिक बिल्कुल छूट जाती थी, गाड़ी पिक लेती नहीं थी। जब भी फ्यूल का इशू आएगा, करंट का इशू आएगा, एग्ज़ॉस्ट का इशू आएगा, एयर का इशू आएगा, तो गाड़ी के अंदर पिक का मसला होगा। इस गाड़ी के चीज़ें सारी गंदी थी, कैटालिटिक, फ्यूल पंप, फ्यूल इंजेक्टर, एयर इनटेक, ईजीआर, मगर जो फ़ॉल्ट था वो था इग्निशन कॉइल का। माशाल्लाह वर्कशॉप पहुँच गए हैं, इस टाइम गाड़ी A1 है, ओके है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज़ 5 टाइम क़याम करें, दुरूद शरीफ पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।